श्रोताओं, अभी आप सुन रहे थे ग्रामीण अंचल का कार्यक्रम ग्राम जगत। मीडियम वेव 187.26 मीटर अर्थात 1602 किलो हर्ट्ज, एफएम के 100.1 मेगा हर्ट्ज पर और न्यूज ऑन एआईआर ऐप पर ये आकाशवाणी का पौड़ी केंद्र है। आइए अब सुनते हैं कवि गोष्ठी। कवि गोष्ठी में आमंत्रित कवि हैं जगदीश शर्मा ग्रामीण, रोशन बलूनी और बलिराम कंसवाल। आकाशवाणी केंद्र पौड़ी के सभी श्रोताओं को आज की कवि गोष्ठी में आए हुए कवियों सहित मेरा जगदीश ग्रामीण का प्यार भरा नमस्कार। श्रोताओं, आज की इस कवि गोष्ठी में हमारे साथ जो मेहमान कवि हैं मैं उनका परिचय करा देता हूँ। ग्राम भेटी 11 गांव हिंदाव घनसाली टिहरी गढ़वाल से हमारे मध्य में आज हैं प्रसिद्ध कवि, आकाशवाणी और दूरदर्शन में जिनकी कविताएं हमको समय समय पर सुनने को मिलती हैं, ऐसे श्रीमान बेलीराम कंसवाल जी। साथ ही हमारे दूसरे कवि हैं जो इस कवि गोष्ठी को आज रोशन करेंगे, रोशन बलूनी जी। और आप आए हैं ग्राम लछमपुर कण्व नगरी कोटद्वार से और मैं आपका मित्र जगदीश ग्रामीण नागणी टिहरी गढ़वाल से। तो श्रोताओं, कवि गोष्ठी का शुभारंभ करते हैं और मैं कवि गोष्ठी का शुभारंभ माँ शारदे की वंदना से करने के लिए आमंत्रित करता हूँ अपने कवि मित्र रोशन बलूनी जी को। नमस्कार सभी श्रोताओं को, और सरस्वती वंदना के साथ कवि गोष्ठी का प्रारंभ करते हैं। हे शारदे हंसासिनी माँ, कलम को विस्तार दे, हर शब्द में तू, राग में तू, गीत को झंकार दे। बहुत सुंदर। हे शारदे हंसासिनी माँ, कलम को विस्तार दे, हर शब्द में तू, राग में तू, गीत को झंकार दे। सुंदर। सारी मही को भारती माँ, सद्गुणों की शक्ति दे, हर कंठ में तू गूंजती है, ज्ञान दे माँ, भक्ति दे। हे शारदे हंसासिनी माँ, कलम को विस्तार दे, हर शब्द में तू, राग में तू, गीत को झंकार दे। तू श्री प्रदा तू, वर प्रदा तू, चंद्रिका वरदान दे, तू भोगदा जटिला सिवा, तू अंबिका यश मान दे। हर भोर है संगीतमय जो, तू कृपा कर दान दे, सद्भाव दो, सद्ज्ञान दो, हे शारदे पहचान दे। हे शारदे हंसासिनी माँ, कलम को विस्तार दे, हर शब्द में तू, राग में तू, गीत को झंकार दे। सौदामिनी सुर पूजिता तू, राज तम का वार दे, सुर वंदिता श्वेता सना तू, संपदा शुभ वार दे। हंसासना पद्मासना है,
मात हमको प्यार दे। सत्शिष्य सद्मार्गी बने सब, तू जगत का सार दे। हे शारदे हंसासिनी माँ, कलम को विस्तार दे। बहुत सुंदर। कलम बहुत को सुंदर, विस्तार दे। बहुत सुंदर, बहुत सुंदर। अब लीजिए आपके सामने एक गांव पर, अमराइयों का गांव, उस शीर्षक के साथ एक गीत आपके सामने रख रहा हूं। संस्कार जिंदा थे कभी घर पावना के गांव। बहुत सुंदर। संस्कार जिंदा थे कभी घर पाहुना के गांव। खो गया है आज वो अमराइयों का गांव। बहुत सुंदर, बहुत सुंदर। खो गया है आज वो अमराइयों का गांव। सुंदर सुहानी थी हवा वो सरसराती भोर। हर तिमा ओढ़े थे घाटी नद नदी का शोर। कोकिला की कूक से आनंद था सब ओर। नीम पीपल आम की मंजुल मनोहर छाँव। वाह, खो गया है आज वो अमराइयों का गांव। संस्कार जिंदा थे कभी घर पाहुना के गांव। खो गया है आज वो अमराइयों का गांव। प्रात नभ में टिमटिमाते हो रहे ओझल सितारे। बहुत सुंदर। प्रात नभ में टिमटिमाते हो रहे ओझल सितारे। यामिनी के बीतते ही सो गए सब चांद तारे। सुंदर। सूर्य की आभा विभा से जगमगाते गांव सारे। प्रात हल्लर खेतते थे खेत में सब दांव। वाह। खो गया है आज वो अमराइयों का गांव। संस्कार जिंदा थे कभी घर पाहुना के गांव। खो गया है आज वो अमराइयों का गांव। बहुत सुंदर। बेहतरीन। हाथ में कस्सी लिए वो पूर्ण करते थे किसानी। बाल बाला थे सभी वो साथ थी उनकी जवानी। खेत की पगडंडियों में रात दिन उनकी रवानी। आषाढ़ की तपती धरा थे गाछ केवल छाँव। वाह, खो गया है आज वो अमराइयों का गांव। संस्कार जिंदा थे कभी घर पाहुना के गांव। बहुत ही सुंदर। ढोर डंगर की सभी गलबद्ध वो घंटी सुनी। ग्वाल बालों ने सभी गोधूली बेला ही चुनी। बहुत सुंदर। गांव की चौपाल में वो वृद्ध जन थे वो गुनी। चौतरे को सब जनों ने था बनाया ठाऊं। खो गया है आज वो अमराइयों का गांव। बहुत सुंदर, बहुत सुंदर। संस्कार जिंदा थे कभी घर पाहुना के गांव। खो गया है आज वो अमराइयों का गांव। गांव की गलियां थी संकरी, स्थान दिल में था बड़ा। चौक में खटिया बिछी थी, था सामने हुक्का खड़ा। अब गांव में चर्चा कहाँ, वो शहर को है चल पड़ा। आबो हवा और शुद्ध पानी
अब नहीं वो गांव। वाह, बहुत सुंदर। बहुत सुंदर। अब नहीं वो गांव, खो गया है आज वो अमराइयों का गांव। वाह वाह। संस्कार जिंदा थे कभी, संस्कार जिंदा थे कभी, घर पाहुना के गांव। खो गया है आज वो अमराइयों का गांव। बहुत सुंदर बोलून जी। आपने गांव, गोधुली वेला और वो गांव के संस्कार, वो गांव की मिट्टी की हम सबको याद दिला दी। बहुत सुंदर भाव, बहुत सुंदर आपकी कविता। और अब मैं आमंत्रित कर रहा हूँ हमारे दूसरे कवि मित्र बेलीराम कंसाल जी को, जिनकी कविता की पंक्तियाँ हैं कि बेटी है शान घरों की दुलार कीजिए, वाह वाह। कोमल वो फूल बाग की उसे प्यार दीजिए, प्यार दीजिए। तो इन्हीं सुंदर पंक्तियों, इन्हीं सुंदर भावों के साथ मैं आमंत्रित करता हूँ श्रीमान बेलीराम कंसाल जी को। धन्यवाद आदरणीय ग्रामीण जी। मेरी कविता का शीर्षक है बेटी। सुनिएगा। बेटी है शान घरों की दुलार कीजिए, बेटी है शान घरों की दुलार कीजिए, कोमल वो फूल बाग की उसे प्यार दीजिए, बनी रहे मुस्कान उसकी कामना करें, है लक्ष्मी का रूप वो सत्कार कीजिए। बेटी है शान घरों की दुलार कीजिए, कोमल वो फूल बाग की उसे प्यार दीजिए, बनी रहे मुस्कान उसकी कामना करें, है लक्ष्मी का रूप वो सत्कार कीजिए। बहुत सुंदर, बहुत सुंदर। बहुत जीवन को बसंती बहार मधुर राग दें, कांटे चुभे न पैर में राहें संवार दें, हर कष्ट हरे सुख उसे असीम दीजिए, मत समझना कि बोझ ये ख्याल त्याग दें। वाह वाह वाह। बेटी है शान घरों की दुलार कीजिए, कोमल वो फूल बाग की उसे प्यार दीजिए, वाह, वाह, बनी रहे मुस्कान उसकी कामना करें, है लक्ष्मी का रूप वो सत्कार कीजिए, हकदार है सम्मान की गुणवान हो बड़ी, संबंध मधुर दो घरों के बीच की कड़ी, बहुत सुंदर। धीरज असीम है भरा धरती सा हृदय में, कितनी भी हो मुसीबतें कस कर कमर खड़ी, वाह। बेटी है शान घरों की दुलार कीजिए, कोमल वो फूल बाग की उसे प्यार दीजिए, वाह, बनी रहे मुस्कान उसकी कामना करें, है लक्ष्मी का रूप वो सत्कार कीजिए, बहुत रौनक उसी से घरों में हर हृदय में बसी, उसकी हंसी पे जिंदगी की खुशी है टिकी, उसके बिना घर घर नहीं सबकी वो लाडली, मिले न सुकून दिलों को जब तक न वो दिखी, बेटी पढ़े लिखे की सब ये कसम लीजिए, वाह। बेटों सा ज्ञान उसको भी भरपूर दीजिए, कम आंक कर उसे न बड़ी भूल हम करें, छू लेगी आसमान वो अवसर तो दीजिए, बहुत शानदार, बहुत शानदार, बेटी बहुत है शान घरों की दुलार कीजिए, कोमल वो फूल बाग की उसे प्यार दीजिए, बहुत शानदार। बनी रहे मुस्कान उसकी कामना करें, है लक्ष्मी का रूप वो सत्कार कीजिए, है लक्ष्मी का रूप वो सत्कार कीजिए। बहुत सुंदर। मेरी दूसरी कविता बचपन, बचपन के दिन। जी हाँ, स्वागत, सुनिए। स्वागत। वो वक्त बीता बात पुरानी हो चली, वो वक्त बीता
बात पुरानी हो चली, फासला बढ़ गया उम्र ढलती गई, पर बचपन की मीठी वो यादें सुहानी, वक्त बे वक्त पर याद आती रही। बहुत सुंदर। बहुत शानदार। वो दुलार माँ का मेरा लिपट जाना, वो दुलार माँ का मेरा लिपट जाना, वो उंगली पकड़ साथ चलना सिखाना, वो कीचड़ में छप छप मिट्टी के घरौंदे, वो सोते समय साथ मेरे खिलौने, वो किताबों के पन्नों से नावें बनाना, वो पेड़ों की शाखों में झूले लगाना, वो सुबह नींद गहरी बमुश्किल जगाना, स्कूल न जाने के बहाने बनाना, कभी माटी खाना बदन पर लगाना, बिना वस्त्र तन नग्न नहीं लाज आना, चेहरा रुआं सा कभी मुस्कुराना, बहुत सुंदर। सदा अपनी बातें की सबसे मनाना, वो वक्त बीता बात पुरानी हो चली, वाह। फासला बढ़ गया उम्र ढलती गई, पर बचपन की मीठी वो यादें सुहानी, वक्त बे वक्त पर याद आती रही। बहुत सुंदर, बहुत सुंदर। शरारत नई नई रोज करना, बहन भाइयों से फिजूल लड़ना, वो खेलों में झगड़ा हार पर रूठ जाना, जरा बात पर ही बाहें चढ़ाना, पिता की डपट का हल तलाश करना, दादी की आगोश में बैठ जाना, कभी खिलखिलाकर खुशी का इजहार करना, कभी बाल हट पर मेरा उतर जाना, वो बेपरवाह जीवन खुशी का खजाना, नहीं फिक्र कोई बस मौजें मनाना, अभी याद सारी हैं हर एक पल की, नहीं भूल पाता हूँ बचपन पुराना, वो वक्त बीता बात पुरानी हो चली, फासला बढ़ गया उम्र ढलती गई, पर बचपन की मीठी वो यादें सुहानी, वक्त बे वक्त पर याद आती रही। बहुत सुंदर, बहुत शानदार। ममता सदा माँ की निहाल करती, निगाहें पिता की हर ख्याल रखती, छतरी है माँ धूप बरसात में तो, सदा छाँव बरगद सी पिता की मिलती, हमी थे सितारे रुपहले चमन में, चमक दामिनी सी ज्यों बीच घन में, आँखों के तारे सबके प्यारे, नहीं राग अपने तनिक द्वेष मन में, तपता कभी तन हो मर्ज गहरा, तपता कभी तन की हो मर्ज गहरा, ममता सदा माँ की देती है पहरा, दादी का स्पर्श दवा व्याधियों की, दादा का संबल न डर आंधियों की, वो वक्त बीता बात पुरानी हो चली, फासला बढ़ गया उम्र ढलती गई, पर बचपन की मीठी वो यादें सुहानी, वक्त बे वक्त पर याद आती रही। बहुत सुंदर। मिले रब अगर स्वप्न में भी कभी तो, मिले रब अगर स्वप्न में भी कभी तो, हाथ जोड़ उनसे ये विनती करूंगा, न दौलत न शोहरत न बड़ा आशियाना, बचपन के दिन उनसे फिर मांग लूंगा, बचपन के दिन उनसे फिर मांग लूंगा। जी धन्यवाद। बहुत शानदार, बहुत शानदार। कंसाल जी, आपने जो है बचपन की याद दिला दी, और वास्तव में बचपन जो है, बस इससे आगे आपने कहा रब भी मिल जाए तो उससे भी बचपन मांगो। बहुत सुंदर कविता आपकी, धन्यवाद। अब आज की इस माननीय कवि गोष्ठी में, आज के इस कवि गोष्ठी के संचालक आदरणीय परम श्रद्धेय वरिष्ठ कवि श्री जगदीश ग्रामीण जी, आप नागणी टेरी से यहाँ पर आए हैं। आपसे अनुरोध है कि आप अपना काव्य पाठ शुरू करने का कष्ट करें। जी धन्यवाद बलोनी जी। मेरी कविता का शीर्षक है माँ की ममता। जी स्वागत। मैं माँ पर जब जब कभी कुछ लिखता हूँ, मैं माँ पर जब जब कभी कुछ लिखता हूँ, नयन द्वय बरबस बरसते अश्रुपान में करता हूँ। सुंदर, बहुत सुंदर, बहुत शानदार। कलम कभी रुकती नहीं, कलम कभी थकती नहीं, चरण चारों धाम में नित नमन करता हूँ, चरण चारों धाम में नित नमन करता हूँ। भरी बरसात में चूल्हा जब जब रूठ जाता, गीली लकड़ियों संग अग्नि गठबंधन टूट जाता। सुंदर सुंदर। अश्रु बहाते लोचन द्वे हृदय हार मान जाता।
सजल नयन धुआं देख प्रगट अग्निदेव हो जाता। सजल नयन धुआं देख प्रगट अग्निदेव हो जाता। सुबह सवेरे चलती चक्की शाम सजती ओखली। देर रात सबके बाद सोती सुबह सबसे पहले उठती माँ। सुंदर सुंदर। सूर्योदय होता जब तभी मुश्किल से जाग पाते हम। मीलों पैदल चलकर तब तक गागर भर लाती माँ। वाह बहुत सुंदर। मीलों पैदल चलकर तब तक गागर भर लाती माँ। चोट अगर हमको लगती फूट फूट कर रोती माँ। बहुत ही मार्मिक। चोट अगर हमको लगती फूट फूट कर रोती माँ। दर्द अगर हमको मिलता रात भर सो न पाती माँ। नींद जो हमको न आती रातों जागती रहती माँ। सुंदर सुंदर। भूख नहीं है मुझे कहा तो भूखी ही सो गई सदा माँ। सुंदर सुंदर पंक्ति। भूख नहीं है मुझे कहा तो भूखी ही सो गई सदा माँ। बहुत सुंदर बहुत सुंदर। और एक माँ उबालती रही पत्थर तमाम रात, बच्चे फरेब खाकर चटाई पर सो गए। और माँ की ममता को आपने इस कविता के माध्यम से दर्शाया है। बहुत बहुत स्वागत सर। जी धन्यवाद। मेरी दूसरी कविता का शीर्षक है कोरोना के कारण। यानी कोरोना में भी उसका भी एक अगर अच्छा पक्ष भी देखें तो उसके साथ साथ हमें कुछ अच्छा भी देखने को मिलता है। प्रलय प्रखर पाषाण वेला में, प्रलय प्रखर पाषाण वेला में जगी जीवन जीने की आस। प्रलय प्रखर पाषाण वेला में जगी जीवन जीने की आस। क्रूर कोरोना तेरे ही कारण हो गया मैं भी 12 पास। हो गया मैं भी 12 पास। सुंदर अलंकारिक कविता। क्या शानदार है। अपनों की ही मोह माया में, अपनों की ही मोह माया में बेगाने न आते थे कभी रास। उन्होंने ही कंधा दिया आज अपने वाले देखते रहे लाश। अपने वाले देखते रहे लाश। मीलों दूरी थी जब रिश्तों में, मीलों दूरी थी जब रिश्तों में सिमटी अब 2 गज दूरी में। राजा रंक भेद मिटा पल में सजे मुख मास्क मजबूरी में। सजे मुख मास्क मजबूरी सुंदर में। पंक्ति है, बहुत सुंदर। बिन बुलाए बिन चिट्ठी पत्री, बिन बुलाए बिन चिट्ठी पत्री शहर छोड़ सब दौड़ चले गांव। बिन बुलाए बिन चिट्ठी पत्री शहर छोड़ सब दौड़ चले गांव। बिन मांगे मिल गई बच्चों को, बिन मांगे मिल गई बच्चों को दादा दादी के आंचल की छाव। बिन मांगे मिल गई बच्चों को दादा दादी के आंचल की छाव। बहुत शानदार। धन्यवाद। और अब मैं पुनः अपने कवि मित्र रोशन बलूनी जी को आमंत्रित करता हूं कि वे अपनी एक और रचना, एक और कविता हमारे श्रोताओं को सुनाएंगे। आदरणीय रोशन बलूनी जी। धन्यवाद। स्वागत बलूनी जी। आदरणीय ग्रामीण जी। मिट जाते जो मातृभूमि पर, मिट जाते जो मातृभूमि पर बनते हुए इतिहास हैं। मस्तक धूल चढ़ाने उनकी झुक जाता आकाश है। धूप उड़ाती कफन चंद्रमा बनता दिया मझार पर। रक्त उन्हीं का रोगन बनकर चढ़ता हर दीवार पर, चढ़ता हर दीवार पर। मैं उन वीर सिपाही जो सेना में रहते हुए सीमा के प्रहरी, मैं उन सिपाहियों को ये कविता, अपना गीत समर्पित करता हूँ। और सर। क्या सोचता है एक सिपाही, देखिएगा ये गीत। स्वागत। मैं सिपाही देश का सरहद पे मर मिटूं, मैं सिपाही देश का सरहद पे मर मिटूं। मादरे वतन पे अपनी जान निसा करूं, मादरे वतन पे अपनी जान निसा करूं। मैं सिपाही देश का। सुंदर।
घर में मेरी बूढ़ी माँ चरणों को चूम लूं, ममता के छावों को जरा सा मैं ओढ़ लूं। एक बार मोहब्बत को महसूस तो कर लूं, जननी जन्मभूमि से आशीष तो ले लूं। वाह। बहुत सुंदर। जननी जन्मभूमि से आशीष तो ले लूं। मैं सिपाही देश का सरहद पे मर मिटूं, मादरे वतन पे अपनी जान सा करूं। आकाश तुल्य है पिता, आकाश तुल्य है पिता, नमन उन्हें करूं। सौगंध मुझे माटी की तिलक जरा करूं। धर्म जाति से भी पहले देश पर मिटूं, धर्म जाति से भी पहले देश पर मिटूं। वाह, वाह। लिपटी हो तिरंगे में लाश गर्व में करूं। वाह, जय मैं हिंद। सिपाही देश का सरहद पे मर मिटूं, मादरे वतन पे अपनी जान सा करूं। संगिनी है जिंदगी की मैं उसे जीऊं। वाह। जब सामने दुश्मन सेना रहती है और एक सिपाही वहां पे रहता है और साथ में अपने परिवार को याद करता है, तो क्या है कि संगिनी है जिंदगी की मैं उसे जीऊं, हाथों के वो नरमियां स्पर्श तो करूं। सुंदर सुंदर। कंगनों के उन सुरों को याद तो करूं, कंगनों के उन सुरों को याद तो करूं। आऊं या ना आऊं तो मर कर तुझे जीऊं, मैं सिपाही देश का सरहद पे मर मिटूं। बहुत सुंदर। मादरे वतन पे अपनी जान सा करूं। मेहंदी मिटी नहीं है उसको निहार लूं, हल्दी खिली खिली है चंदन की महक लूं। मेहंदी मिटी नहीं है उसको निहार लूं, हल्दी खिली खिली है चंदन की महक लूं। तेरे लिए ही गुलशन में फूल बन खिलूं। वाह, वाह, वाह। तेरे लिए ही गुलशन में फूल बन खिलूं। जब तक है सांस मुझ में बस यूं डटा रहूं। सुंदर मैं सुंदर। सिपाही देश का सरहद पे मर मिटूं, मादरे वतन पे अपनी जान सा करूं। नन्हे से बच्चे अपने उन पे निहाल हूँ, नन्हे से बच्चे अपने उन पे निहाल हूँ। ऐसे लगे कि जैसे जन्नत निहार लूं। वाह। हर रुत लगे सुहानी, हर रुत लगे सुहानी, तन मन लगा सकूं। मैं दूर तुमसे रह कर वतन पे मर सकूं। वाह, वाह, बहुत सुंदर। मैं सिपाही देश का सरहद पे मर मिटूं, मादरे वतन पे अपनी जान सा करूं। अंतिम बंद है कि अंतिम सफर के वास्ते कुछ काम कर सकूं। गोली लग रही है फिर भी ये रहता है कि राष्ट्र के समर्पण भाव मेरे अंदर रहें, राष्ट्र को संरक्षित संवर्धित करना है, माँ भारती की सेवा करनी है। अंतिम सफर के वास्ते कुछ काम कर सकूं, मैं रहूं या ना रहूं कुछ नाम कर सकूं। 100 बार जन्म लेकर हर बार मर सकूं। वाह, 100 बार जन्म लेकर हर बार मर सकूं। जनगण तेरे लिए मैं शहीद हो सकूं। वाह। जनगण तेरे लिए मैं शहीद हो सकूं। मैं सिपाही देश का सरहद पे मर मिटूं, मादरे वतन पे अपनी जान सा करूं। मादरे वतन पे अपनी जान सा करूं। जय हिंद जय भारत। बहुत सुंदर, बहुत सुंदर। जय हिंद। और अब